दोस्तों, बिल्लू और उसकी पत्नी खाना खा रहे थे। तभी बिल्लू ऑफिस जाने लगता है। तभी काली बिल्ली बिल्लू से प्यार करने लगती है, लेकिन बिल्लू काली बिल्ली को इग्नोर कर देता है। अगले दिन बिल्लू और उसकी पत्नी शहर जा रहे थे। तभी काली बिल्ली बिल्लू के ऊपर जादू करने लगती है। बिल्लू जब अपने पत्नी के पास सो रहा था, तभी काली बिल्ली बिल्लू को अपने बस में कर लेती है और बिल्लू काली बिल्ली के पास आ जाता है। काली बिल्ली और बिल्लू सुबह शहर घूमने जाते हैं। बिल्लू की पत्नी बिल्लू के पास बार बार फोन करती, लेकिन बिल्लू का कोई रिप्लाई नहीं आता था। बिल्लू की पत्नी को बच्चे का जन्म होता है। काली बिल्ली बिल्लू के ऊपर जादू कर रही थी। तभी बिल्लू देख लेता है और सारी दवा को तोड़ डालता है। बिल्लू काली बिल्ली से झगड़ा कर लेता है और वहाँ से भाग लेता है, लेकिन बिल्लू के लिए